हेलो गाइस, वेलकम बैक माय चैनल सीमा ग्रेवाल। और मैं मिल रही हूँ आपसे रात के टाइम। मैंने सोचा कि जल्दी फ्री हो गई हूँ तो कुछ साफ़ सफाई कर लो। तो फ्रिज बहुत गंदा हो रहा था तो मैंने फ्रिज को पूरा खाली कर लिया। यहाँ पे देखो, तो मैंने सारा सामान निकाल लिया फ्रिज का यहाँ पे। तो मैं कर रही हूँ फ्रिज।
साफ करते हैं। गर्म पानी है इसमें थोड़ा तो हाँ पोटी आई है। चलो तो सैंडल उतारो फिर पोटी साफ करती हूँ। हाँ अच्छा ठीक है ठीक है। चलो ये मिलाया और थोड़ा नींबू काट के मिलाती हूँ। तो अभी मैं मिलती हूँ नन्नू को आ गई पोटी। तो गाइस अब करते हैं फ्रिज साफ। सारा फ्रिज का सामान कर दिया साफ। अब इतना वो पानी निकलेगा फिर उसमें से तो फिर सूखा कपड़ा लेके मैं उसको साफ कर दूंगी। तो मैं फ्रिज की बारी करते हैं। फ्रिज को करते हैं पीछे से मैंने बंद कर दिया है। बंद करके कपड़ा नहीं है तो करंट वरंट लग जाए कुछ हो जाए। देखा गाइस मैंने फ्रिज को कर दिया है बिल्कुल क्लीन चकाचक। कैसे क्लीन हो गया बिल्कुल। फ्रिज हो गया बिल्कुल साफ। ऐसे मैं करती रहती हूँ मतलब जैसे जैसे टाइम मिलता है ना मैं करती रहती हूँ फ्रिज क्योंकि हो ही जाता है गंदा। मम्मा ने मेरा मैग्नेट देखा था फ्रिज पर। हाँ फ्रिज पर मैग्नेट नहीं देखा। हेलो गाइस मैं एक लॉयल हूँ। तो गाइस
फ्रीज करती हूँ बंद। और फिर हम कल आपसे मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। तो जब तक के लिए बाय, गुड नाइट, सी यू। लाइक सब्सक्राइब। हाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात तो मैं आपसे कहना भूल गई कि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। बाय बाय।